फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने सैमसंग मेट्रो XL 351E में सभी सर्फर गेम कैसे इंस्टॉल कर सकते हो। फ्रेंड्स, तो मैंने पहले ही इसे डाउनलोड किया है। फ्रेंड्स, तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने सैमसंग मेट्रो XL में कैसे सभी सर्फर गेम इंस्टॉल कर सकते हो गाइस। तो इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। तो फ्रेंड्स, हम चलते हैं अपने ओपेरा मिनी में। ये आप देख सकते हैं मेरा ओपेरा मिनी ऐप है, ये मेरा ओपेरा मिनी है। तो इसे ओपन करते हैं। फ्रेंड्स, ये ओपन हो रहा है। उसके बाद में हमें जाना है गूगल पर सर्च करना है PHONE पोन की। फ्रेंड्स, आपको इसे सर्च कर देना है। फ्रेंड्स, ये कनेक्टिंग हो रहा है, प्रोसेसिंग हो रहा है। फ्रेंड्स, उसके बाद में आपको जाना है जावा गेम्स में। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको जाना है। तो फ्रेंड्स, आपको अगर ये सीखना है तो आपको ये वीडियो पूरा देखना होगा। फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स, ये लोडिंग हो रहा है। उसके बाद में आपको यहाँ पर सर्च बार में सबे सिर्फ लिखना है SUBWAY SUBWAY सबे सिर्फ आपको यहाँ पर लिखना है, वो सर्च कर देना है गाइस। तो फ्रेंड्स, सर्चिंग हो रहा है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो जैसे कि सर्चिंग हो रहा है गाइस। तो फ्रेंड्स, अब आपको जाना है नीचे और आपको ये इसमें से ये गेम चाहे आप डाउनलोड कर लें या फिर ये डाउनलोड करें। ये दोनों आपके फ़ोन में सपोर्ट करेगा। तो मैं बता देता हूँ ये किस प्रकार से डाउनलोड होगा। तो फ्रेंड्स, हमें इस पर ओके करना है। तो फ्रेंड्स, लोडिंग हो रहा है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हो ऐसा इंटरफेस आपको खेलने को मिलेगा। इसमें डाउनलोड गेम पर क्लिक करना है गाइस। तो फ्रेंड्स, अब हमें नीचे जाना है एकदम और यहाँ पर फिर डाउनलोड गेम पर क्लिक करना है। फ्रेंड्स, आप यहाँ पर इसके बारे में भी पढ़ सकते हो, डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, ये लोडिंग हो रहा है। फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स आपको ओपन पर क्लिक करना है और तुरंत यस कर देना है। फ्रेंड्स, इससे आपका इंस्टॉल होना शुरू हो गया। फ्रेंड्स, कुछ समय बाद आपके स्क्रीन पर आएगा कि आप किस में सेव करना चाहते हैं। तो आप चाहे तो आप फ़ोन में सेव कर लें या मेमोरी कार्ड में। तो फ्रेंड्स, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। फ्रेंड्स, तो हम आपको अब खेल कर दिखा देते हैं सबे सर्फर। तो फ्रेंड्स, ये हम स्टार्ट कर रहे हैं। फ्रेंड्स, ये देख सकते हो। फ्रेंड्स, इसी प्रकार से आप अपने सैमसंग मेट्रो XL 351E में सभी सर्फर गेम बहुत ही आसानी से इंस्टॉल कर सकते हो। फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगली वीडियो में।